हेलो एवरीबॉडी। क्या आपको पता है कि आपका जो कॉफ है वो नॉर्मल के अलावा आस्थमेटिक कॉफ भी हो सकता है। एंड बहुत सारे लोग इसके साइंस एंड सिम्टम्स को इग्नोर कर देते हैं अनलेस एंड अनटिल उनका ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स वर्सन हो जाता है। सो आज मैं आपसे शेयर करूंगी 5 साइंस एंड सिम्टम्स ऑफ आस्थमेटिक कॉफ, जो अगर आपको पता चले तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए फॉर प्रॉपर इवैल्यूएशन। सबसे पहला, कॉफ वर्सन्स एट नाइट। आपको बार बार कॉफ के एपिसोड्स आते रहते हैं। थर्ड, आपको वीजिंग महसूस हो रहा है वाइल ब्रीदिंग। फोर्थ, आपको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ महसूस हो रहा है। एंड फिफ्थ, आपको कॉफ आता है वाइल एक्सरसाइजिंग और वाइल एक्सपोजर टू डस्ट। So basically prevention can help you prevent complications and give a better quality of life. So homeopathic medicines works amazingly well with your cough and asthmatic symptoms. If you have these symptoms, visit your nearby homeopathic doctor ASAP. I hope you have liked this video. Send this to your asthmatic friends to know that homeopathy helps. Thank you so much. Have a nice day.